दोपहर के खाने में हम बनाए हैं भिंडी प्याज की सब्ज़ी बनाए हैं, भुजिया सब्ज़ी। देखिए भिंडी हमारी पूरी खिली खिली है, बिल्कुल भी चिपकी नहीं है आपस में। सारी भिंडी देखिए अलग है एकदम। और ये मिक्स दाल बनाए हैं, और ये आम पुदीने की चटनी है, रोटी चावल, हरी मिर्च। हरी मिर्च गर्मी के दिन में खाना चाहिए, बहुत फ़ायदा करता है इसका बीज पेट के लिए। आज हमारी दोपहर की सिंपल थाली है, एकदम सादा खाना। गर्मी में सादा खाना भाई अच्छा रहता है, पेट सही रहता है। अब खाना हमारा तैयार हो गया, अब हम खाना सबको देने जा रहे हैं। सिंपल थाली दोपहर की आज की हमारी।